Good evening, students. Yesterday we have that day we were doing this question paper discussing. You may join us, please. Yes, sir. So we have discussed till 16th, 17th question. Which method I was discussing of artificial fertilization? Which method is used for the artificial assistance in reproductive technology? And then I have discussed this ZIFT, ZGIFT, and now question number 21 we are doing. Intensely lactating mothers do not generally conceive due to the hyper secretion of gonadotropins. That was the answer. Answer B, 22. National level of population that we were doing. National level of population is increasing. Why it is increasing? Because level approach to build up a reproductively healthy society was taken up in the country in kab kaun si year mein humne ye reproductive and child health care program launch kiya tha. It was first taken in 1950s and then later in 1980s. Emergency contraceptive is effective within use of how much time? If we are using any emergency contraceptive, then how we are means in how much time it is used? 72 hours of coitus means after sexual intercourse, 72 hours we can take that pill, emergency contraceptive pill. And said 24th, from the sexually transmitted diseases mentioned below, identify which one does not specifically affect the sex organ. Means ये एसटीडी तो है बट इट्स कोई सेक्स ऑर्गन स्पेसिफिकली इफेक्ट नहीं होता. सिफिलिस, एड्स, गोनोरिया, जेनिटल वार्ट्स. सो एड्स आपका इम्यून सिस्टम इन्फेक्ट करता है पर कोई रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को इन्फेक्ट नहीं करता. इट जनरली अटैक्स व्हाट? इम्यून सिस्टम. तो इसका आंसर क्या होगा 24th क्वेश्चन का? एड्स. बाकी सब रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर इनफर्टिलिटी कॉज कर सकते हैं. सिफिलिस भी, गोनोरिया भी, जेनिटल वार्ड्स भी, बट एड्स जो है वो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर प्रॉब्लम ना करके इट डू प्रॉब्लम इन द वी कैन से इम्यून सिस्टम. सो वेट अ मिनट, आई विल बी रिज्यूमिंग द सेशन फ्रॉम हियर. So we were discussing about the reproductive disease, that is AIDS. AIDS is spread through the sexual contact. Either it can be spread through what? Chapter अपने आप निकालना है आपको. Your chapter is reproduction related. So this is a disease. Its full form is what? Acquired immunodeficiency syndrome. And
And now we also have human reproduction. We also have human reproduction part in this chapter. So human reproduction, you should remember what are the parts of human reproductive systems. And if we go to the female reproductive system, you can see the female reproductive system diagram in your book. Very good. So what are given here? What is the given here if we just revise it? Two ovaries are there, which are, we can say oval round shape. Two ovaries are there, which are oval round in shape. And these ovaries are important. Why are they important? Because they are producing two things. What are they producing? Two things. That means one is egg. Egg cell is produced by ovary. Egg cell is produced in the ovary. Egg is the female gamete. And say, so is the ovary is producing egg, and in males, testes is producing sperms. So two things are produced. By ovary, what is produced? Egg is produced, which is having half number of chromosomes. And sperm is also having half number of chromosomes. So when gamete fuse, human reproduction occurs. So isme bhi egg banenge ovaries mein. नेक्स्ट पार्ट जो होता है ओवरीज के जस्ट ऊपर फनल जैसे जो स्ट्रक्चर्स हैं जो इस एग को पकड़ेंगे व्हाट आर दे कॉल्ड फैलोपियन ट्यूब फैलोपियन ट्यूब इज शोन ओवर है फैलोपियन ट्यूब और ओविडक्ट आल्सो वी कैन से बिकॉज अ ट्यूब ट्यूब मींस इन बायोलॉजी डक्ट एंड इट इज टेकिंग ओवा दैट मींस एग द ओविडक्ट ओविडक्ट And then oviduct is coming into a pear shape, inverted pear shape organ that is called uterus. What is that called? Uterus. And uterus is pear shape and is muscular because it is the place where after fertilization, when the sperm and egg will fuse after fertilization, the implantation of embryo take place. Embryo इसी जगह पर आकर attach होता है. यहाँ पर embryo grow करता है 9 months. जिस वजह से पूरा बेबी डेवलप होता है यूट्रस वो जगह है जहां पर द न्यू ऑर्गेनिज्म न्यू ऑफस्प्रिंग्स डेवलप ओके एंड देन लास्ट पार्ट इज व्हाट सर्विक्स एंड वेजाइना थ्रू इट विद डिलीवरी अकर्स तो ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया सिंपली मेन पार्ट हमने कहां से शुरू किया ओवरी से दो ओवरीज है दोनों ओवरीज के ऊपर कितनी क्या क्या है ट्यूब है एग पर एग लेने वाली ओविडक्ट ट्यूब है सेंटर में एक बैग जैसा स्ट्रक्चर है मसल्स का जो यूट्रस है जिसके अंदर क्या हो रहेगा जिसके अंदर बेबी विल डेवलप एंड वेजाइना एंड सर्विक्स इज द कैनाल बर्थ विल बी टेकन प्लेस थ्रू इट द बेबी विल कम इनटू द वर्ल्ड थ्रू दिस ओके सो दिस इज द ह्यूमन रिप्रोडक्टिव सिस्टम का फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपने समझ लिया नेक्स्ट अब अगर हम और देखें तो इसके अंदर आपका और क्या आता है रिप्रोडक्शन में प्लांट्स की रिप्रोडक्शन का भी है फ्लावर की रिप्रोडक्शन का भी इसके अंदर पार्ट है कि फ्लावर के क्या क्या पार्ट्स होते हैं ठीक है व्हाट आर द पार्ट्स ऑफ द फ्लावर कैन यू टेल मी बाहर से अंदर की तरफ मतलब सबसे बाहर जो लीफ जैसे स्ट्रक्चर्स हैं फ्लावर में व्हाट आर दोस कॉल्ड नो सी What are those called? Green color leaf like structures? Sepals. So green color leaf like structure का name क्या है? Sepals है. Flowering plants में बाहर सबसे outer most whorl is sepals that are green in color. और जिस पे उसके just अंदर sepals के just अंदर जो part होता है जो colorful होता है red color के जो petals दिख रहे हैं वो क्या है? What are those parts? Petals. पेटल्स अंदर वाला वर्ल होता है इसके अंदर वाला उसके आगे और अंदर में कौन सा वर्ल है व्हाट इज द ग्रुप इनसाइड इट इनसाइड द पेटल्स इनसाइड द पेटल्स देयर आर फ्यू स्ट्रक्चर्स स्टिक लाइक स्ट्रक्चर्स एंड व्हिच आर हैविंग एंथर हेड्स तो इन पूरे को मिला के क्या कहा है एंथर हेड को साथ में मिला के क्या कहा है व्हाट आर दोस कॉल्ड स्टेमंस व्हाट आर दोस कॉल्ड यानी फिलामेंट और एंथर दोनों को मिला के क्या कहेंगे स्टेमन इट इज मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट कौन सा पार्ट है ये में क्योंकि इसमें कौन क्या चीज बनती है एंथर में पॉलन ग्रेन्स छोटे छोटे से
जो आपने देखा होगा कभी कभी आप फ्लावर को तोड़ोगे तो आपकी उंगली पे ब्राउन कलर के पाउडर जैसे फैल जाते पूरे, वो इसके पॉलन ग्रेन होते हैं। या आप कोई फ्लावर सूंघो, या फिर आप किसी मधुमक्खी को देखो ऊपर पूरी भूरी हो रखी होती है, उसमें पूरे पॉलन ग्रेन छपे रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो पहले कहाँ गई थी, फ्लावर के पास गई थी, तो इसी तरह वो पॉलिनेशन करती है। क्या करती है? एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में क्या पहुंचाती है? पॉलन ग्रेन्स। तो पॉलन ग्रेन्स होते कहाँ हैं? एंथर में होते हैं। मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है सबसे ऊपर जो लिखा है हेड जैसा, वो क्या है? एंथर, उसमें पॉलन ग्रेन्स है। अब सेंटर का, सबसे सेंटर का पार्ट, सबसे सेंटर में क्या है? तीनों पार्ट है। सबसे बेस, उस बेस तो उसका ओवरी है। बेस क्या है? ओवरी। एंड देन बीच में एक ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर है, उसे स्टाइल बोला है। नीचे तो राउंड जैसा बेस है, वो ओवरी है, स्टाइल है। फिर सबसे ऊपर क्या है? स्टिग्मा, जो एक पेप उसकी तरह होता है, प्याली की तरह, सॉसर की तरह। क्यों हो रहा है? बिकॉज उसके ऊपर आके पॉलन ग्रेन लैंड करते हैं। ऑन दिस द पॉलन ग्रेन्स लैंड, तो पॉलन ग्रेन्स विल लैंड ऑन द स्टिग्मा, और वो क्या बनाएंगे? एक पॉलन ट्यूब, यहाँ देखो ट्यूब सा बनाएंगे। एंड दैट ट्यूब विल टेक द मेल गैमेट्स टुवर्ड्स द ओवरी। वो ट्यूब क्या करेगी? मेल गैमेट को ओवरी की तरफ लेके आएगी, क्योंकि ओवरी में क्या होगा? व्हाट विल बी देयर इन द ओवरी? एग। ओवरी विल बी हैविंग व्हिच सेल? एग। सो फ्यूजन ऑफ मेल एंड फीमेल गैमेट इज इन द फ्लावर्स ऑल्सो सेम प्रोसेस। एंथर में पॉलन ग्रेन बना, उसके अंदर मेल गैमेट है, और वो स्टिग्मा के ऊपर आया, और स्टिग्मा से वो फिर ओवरी की तक गया, और वहां पे जाके फ्यूज हुआ, फर्टिलाइजेशन हुआ। दिस इज ऑल्सो वॉट? दिस इज ऑल्सो योर रिप्रोडक्शन इन फ्लावर्स। ये किसकी रिप्रोडक्शन है? तो दोनों की रिप्रोडक्शन, ये भी सेक्सुअल मोड है। एनी रिप्रोडक्शन विच इज हैविंग इन्वॉल्विंग द फ्यूजन ऑफ गैमेट्स इज अ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। Or which is not involving means gamete is an asexual reproduction. Okay, so this is the thing. Then DNA के बारे में हमने आज क्या पढ़ा था? What is DNA? DNA किस form में होता है cells में? Chromosomes. हर एक organism के अंदर particular number of chromosomes होते हैं. और chromosomes रहते कहाँ हैं? कौन से organelle में? बताया था सबसे center में क्या होता है जिसके अंदर DNA रहेगा? Yes. डीएनए के कौन सी ऑर्गेनेल में होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, गोल्जी में होता है, न्यूक्लियस में होता है। किस में होता है डीएनए? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में क्रोमोसोम वाला डीएनए होता है। माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट का अपना खुद का भी डीएनए होता है, बट वो सेल का डीएनए नहीं है। सेल का मेजर डीएनए कौन है? जो न्यूक्लियस, जो उसके क्रोमोसोम्स है, ठीक है। तो उसके अंदर क्रोमेटिन यानी डीएनए का थ्रेड। डीएनए का अगर हम ये देखें कि वो एक जेनेटिक मटेरियल है, इंपॉर्टेंस क्या बताया? कोई भी ऑर्गेनिज्म में अगर मेरे हाथ में पांच उंगलियां हैं, दैट मींस वो मेरे डीएनए में कोड है, इंफॉर्मेशन उस तरीके से है। मैं ह्यूमन हूँ, ह्यूमन हैंड में फाइव फिंगर्स होना उसका एक कैरेक्टर है। किस वजह से आया? उसके डीएनए की वजह से आया। डीएनए में वैसे कोडिंग लिखी हुई है, जैसे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है। कोई कंप्यूटर सॉफ्टवेयर क्यों वैसे चलता है? बिकॉज उसके अंदर एक कोडिंग लिखी हुई होती है, प्रोग्राम है। ऐसा ही हमारा सेल का क्या प्रोग्राम है? सेल का प्रोग्राम कौन है? डीएनए। कोई सेल कैसा बनेगा किस पे डिपेंड करेगा? डीएनए पे डिपेंड करेगा। अब इसमें सबसे मेन होते हैं, इसके जो कोड है, जो लैंग्वेज है, वो किसके अंदर है? वो नाइट्रोजन बेस पेयर्स के, नाइट्रोजन बेस पेयर्स, जो चार तरीके के, एडिनिन, गुआनिन, थाइमिन, साइटोसिन, ये होता है एडिनिन, गुआनिन, थाइमिन, साइटोसिन। इनकी पर्टिकुलर कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग, एडिनिन हमेशा किससे पेयर करेगा? थाइमिन से। ए पेयर विद टी, जी पेयर विद सी। अगर कहीं पर एक लेटर का भी चेंज हुआ, यानी डीएनए में चेंज हो गया, एडिनिन विल ऑलवेज पेयर विद थाइमिन, गुआनिन विल ऑलवेज पेयर विद साइटोसिन। इफ एनी लेटर विल बी चेंजिंग इन द कोड, दैट मीन मिस्टेक, दैट मीन वेरिएशन। इसी से क्या आती है? वेरिएशन आती है। डीएनए चेंज होने से हमारा सेल काम नहीं कर पाएगा, हमारा ऑर्गेनिज्म में कोई ना कोई भी डिजीज हो जाएगी। अब डीएनए का स्ट्रक्चर कैसा है? डबल हेलिक्स की तरह है, ट्विस्टेड, दो केबल्स की तरह है। जैसे आपस में दो केबल्स क्या हो रहे हैं?
ट्विस्ट हो रहे हो। जैसे कभी कभी जो पहले वाले पुराने वाले फोन होते थे उनके जो तार होते थे वो कैसे होते थे, स्पाइरल की तरह होते थे, बहुत इलिज जाते थे आपस में। तो डीएनए भी क्या है, ऐसे करके देखो, डीएनए भी ऐसे दो केबल्स का क्या है, ट्विस्ट। इसके बीच बीच में क्या है, जो नाइट्रोजन बेसिस है वो इसके बीच में एज अ उसकी तरह लगे रहते हैं। किसकी तरह, जैसे गोल वाली सीढ़ियां भी होती, कभी तुमने देखा होगा जो बड़ी वाली पानी की टैंक होती है उनके चारों तरफ ऐसे करके गोल में जाते हैं, कुतुब मीनार है तो उसके अंदर भी ऊपर जाने के लिए जो सीढ़ियां वो कैसी है, गोलाई में है। तो ये वाली जो हमारे नाइट्रोजन बेस होते हैं वो क्या होते हैं, बीच में होते हैं, स्ट्रैंड्स के बीच में। इनकी पेयरिंग एडिनिन ऑलवेज पेयर विद थाइमिन इज इन द सेंटर एंड गुआनिन ऑलवेज पेयर विद साइटोसिन, जी सी एन ए एंड टी। तो एक ट्विस्ट का जो इसका डायमीटर है, वन ट्विस्ट का जो लेंथ है वो कितना है, इट इज 3.4 नैनोमीटर। दो बेस पेयर के बीच की दूरी अगर बात करें तो 10 बेस पेयर एक ट्विस्ट में आते हैं तो 0.34 नैनोमीटर्स। तो द आंसर ऑफ 47th विल बी 0.34। नाउ द परसेंटेज कैलकुलेशन इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, कि अगर चार ग्राफ रूल से आपको जो परसेंटेज है वो कितना आएगा, अगर एक एडिनिन थायमिन इतना दिया है तो गुआनिन साइटोसिन कितना होगा, दिस इज दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन। जेनेटिक्स इज इम्पॉर्टेंट, चैप्टर 6 एंड चैप्टर 5 इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट। डीएनए में न्यूक्लियोटाइड्स, अब ये जो एडिनिन थायमिन गुआनिन है ये आपस में नाइट्रोजन, आपका डीएनए का फुल फॉर्म क्या बताया था, डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, ए फॉर एसिड, एन फॉर न्यूक्लिक, डी फॉर डी ऑक्सी राइबो, डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो डीएनए में जो न्यूक्लिक एसिड है, जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं, वो कौन से बॉन्ड से लिंक्ड है, न्यूक्लियोटाइड्स आर लिंक्ड विद फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स, ये आपको पता होना चाहिए, न्यूक्लियोटाइड्स आर लिंक्ड विद फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स, ठीक है। सो डीएनए मॉडल इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट डीएनए इज अ जेनेटिक मटीरियल, हेरिडिटी मटीरियल पास्ड ऑन फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन, एंड इट कोड्स, और क्या क्या पढ़ा, इट कोड्स फॉर द कैरेक्टर, एंड इट इज प्रेजेंट इन द क्रोमोसोम्स। ह्यूमन में एक सेल में कितने क्रोमोसोम का पेयर है, 23 pairs, human में एक chromosomes, so क्या बता रहे थे, क्रोमोसोम्स का नंबर कितना है ह्यूमन, ह्यूमन के हर सेल में क्रोमोसोम नंबर्स कितने होते हैं, 23 पेयर्स बोलना है, 23 नहीं बोलना, 23 किसमें होगा, सिर्फ स्पर्म और ओवम में, एग या फिर स्पर्म, 23 मतलब स्पर्म में और 23 ओवम में, तभी वो पेयर बनेंगे फ्यूज होकर। पर नॉर्मल हमारे हर सेल में कितने होंगे, 23 पेयर नहीं, पेयर्स में 46 हर सेल में, चाहे स्किन का सेल हो, चाहे मसल्स का सेल हो, आईज का सेल हो, सब में, हर सेल के न्यूक्लियस में, एवरी ऑर्गेनिज्म सेल्स न्यूक्लियस हैज डीएनए, सबका अलग होता है बिकॉज सबके पेरेंट्स अलग हैं, ठीक है। सुनो अब, यस, तो डीएनए इज यूनिक बिकॉज इट इज इनहेरिटेड फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग्स, एंड ओनली लीविंग टू मोनोजाइगोटिक ट्विंस, जो एक ही आइडेंटिकल है, जो एक ही उससे बने थे जाइगोट से, उनको छोड़कर बाकी दुनिया में सबका डीएनए क्या होता है, अलग अलग, सिर्फ उनका सेम होता है, बाकी सबका क्या होता है, अलग, क्योंकि वो एक ही जाइगोट से बने हैं। तो डीएनए किस में फिक्स हो जाता है, जाइगोट में ही फिक्स हो जाता है, जब स्पर्म और एग मिलते हैं उसमें डीएनए फिक्स हो जाता है, उसके अलावा फिर हमारा डीएनए चेंज नहीं होता, हमारी पूरी बॉडी हमारे उसी डीएनए से बनती है, जो पहला हमारा सेल होता है जाइगोट उसी से बनती है, उसी में ही डिविजन्स होते रहते हैं, बेबी बनते हैं हम छोटे से, फिर बर्थ लेते हैं, फिर हम
ग्रो करते हैं, वी ग्रो, ठीक है, ये हमारा बात है, ये इसी तरह से कैरेक्टर रहता है डीएनए के थ्रू, फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग्स, ठीक है। अगर डीएनए से आरएनए बनेगा, इफ डीएनए विल फॉर्म, सिंथेसिस ऑफ डीएनए फ्रॉम आरएनए, इट इज एक्सप्लेन्ड बाय व्हाट, डीएनए टू आरएनए इज अ नॉर्मल प्रोसेस, इट विल बी एक्सप्लेन्ड बाय सेंट्रल डॉग्मा, बट इट इज रिटन सेंट्रल डॉग्मा रिवर्स, सो इट विल नॉट बी द आंसर। अब इसमें क्या रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन भी नहीं होगा, ऑल ऑफ दीज भी नहीं हो सकता, सो इट इज जस्ट सिंथेसिस ऑफ डीएनए फ्रॉम, ओके, डीएनए फ्रॉम आरएनए, तो इट कैन बी व्हाट, इट कैन बी रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, मतलब आरएनए से बन रहा है, फ्रॉम आरएनए मींस आरएनए इज फर्स्ट, आरएनए इज मेकिंग डीएनए, तो आरएनए टू डीएनए इज डन इन द वायरसेस because they are having a process called as reverse transcription and they are having enzyme called as reverse transcriptase, so transcription, reverse transcription happens in them. ab sperm banta hai male ke testes mein, sperm are formed in male testes, sperm is male gamete, egg banta hai kisme, फीमेल के ओवरीज में, फीमेल गैमेट, सो हमको ये बता रहना चाहिए कि फीमेल हार्मोन कौन सा है, मेल हार्मोन कौन सा है, क्योंकि दूसरा मैंने बोला था दो वर्क होते हैं ओवरी के, एक वर्क तो ये हो गया एग बनाना, दूसरा वर्क क्या हो गया हार्मोन बनाना, फीमेल हार्मोन बनाना, तो फीमेल हार्मोन कौन सा है, मेल हार्मोन कौन सा है, फीमेल हार्मोन इज एस्ट्रोजन एंड मेल हार्मोन टेस्टीज से उसका नाम होता है टेस्टोस्टेरोन, मेल हार्मोन इज टेस्टोस्टेरोन, एंड स्पर्म को दूसरा नाम स्पर्मेटोजोआ भी होता है, दैट वी हैव स्टडीड, अभी एक पैराग्राफ सा दिया है यहाँ पे, स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोड्यूसेस मैच्योर मेल गैमेट्स कॉमनली कॉल्ड स्पर्म्स एंड मोर स्पेसिफिक नोन एज स्पर्मेटोजोआ व्हिच आर एबल टू फर्टिलाइज द काउंटर पार्ट फीमेल गैमेट ओसाइट ड्यूरिंग कंसेप्शन टू प्रोड्यूस अ सिंगल सेल्ड इंडिविजुअल कॉल्ड जायगोट, स्पर्म और एग फ्यूज करके क्या बनते हैं, जायगोट, क्या बताया, जायगोट इज द फर्स्ट सेल, दिस इज द कॉर्नरस्टोन ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और यही क्या है, मेजर इवेंट है, फर्टिलाइजेशन इज द, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं हो सकती, सो दैट इज रिटन के फर्टिलाइजेशन इज द कॉर्नरस्टोन ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, टू गैमेट्स विल कंट्रीब्यूट टू द हाफ ऑफ द नॉर्मल सेटअप, दो गैमेट ला रहे हैं वो क्या ला रहे हैं, हाफ ऑफ क्रोमोसोम, 23 आ रहे हैं स्पर्म में, 23 आ रहे हैं किसमें, एग में, दोनों फ्यूज हो रहे हैं तो क्या बन रहे हैं वापस से 23 पेयर, जो कि हमारी बॉडी में, तो ह्यूमन इज फॉर्म्ड फ्रॉम द फ्यूजन ऑफ स्पर्म एंड ओवम, न्यू ह्यूमन जब बनता है, बिकॉज हाफ क्रोमोसोम्स कम फ्रॉम मदर इन द फॉर्म ऑफ एग, हाफ क्रोमोसोम कम फ्रॉम फादर इन द फॉर्म ऑफ स्पर्म, क्लियर, तो तब हमारा जायगोट जो होता है, जायगोट बिकम टू डबल पेयर ऑफ क्रोमोसोम, जायगोट में क्या हो जाएंगे, फर्टिलाइज हो चुका, वो क्या हो गया, फर्टिलाइज, जब तक फर्टिलाइज नहीं हो रहा जब तक कैसे सेल्स है वो हैप्लॉइड, और जैसे ही फर्टिलाइज हो गया तो क्या वर्ड आएगा, डिप्लॉइड, फिर क्या नाम आएगा, डिप्लॉइड, तो अगर हम डायग्राम से देखिए तो एक एग है, इसमें एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, एन मतलब सिंगल सेट, एक स्पर्म है, स्पर्म में भी कितने नंबर ऑफ क्रोमोसोम है, एन, एन और एन फ्यूज करे प्लस हुए तो एन प्लस एन टू एन, तो जायगोट में क्या हो जाएगा, टू एन, क्रोमोसोम नंबर कितने हो जाएंगे, टू एन, ह्यूमन के केस में कितने होते हैं, 23 पेयर यानी 46, जायगोट में कितने हो जाएंगे, 46, दिस इज कॉल्ड डिप्लॉइड, जायगोट इज द फर्स्ट डिप्लॉइड सेल, ठीक है। Now coming to when a spermatogonia undergoes spermatogenesis, how many time it passes through S phase? S phase कितने बार आएगा? One time ही आता है S phase दो बार नहीं आता क्योंकि उसमें meiosis दो बार होती है, but S phase एक ही बार आता है। At which stage spermatogenesis number chromosome reduced to half? So it is secondary spermatocyte. At this stage, its chromosome number is reduced to half. So, Sertoli cell serves number of functions during spermatogenesis support. क्या करते हैं Sertoli cells? Sertoli cells provide nourishment.
These are cells which are present in the testes and they produce. और क्या क्या करेंगे? They will secrete the. They will do all the functions. All are correct. Now coming to how many secondary spermatocytes required to form 400 spermatozoas? So 100, because every spermatocyte mother cell will be producing 4. So if 100, we start from 100, we get 400. Okay, so that is 4 times. So 52 answer will be D. Correct. Correct sequence क्या होगा? NCERT में हम इसका diagram भी देख सकते हैं. Spermatogonia, then primary spermatocyte, and then spermatids. So spermatogonia, spermatocytes, spermatids, and spermatozoa. First correct sequence will be A. 53 correct sequence will be A. Now coming to how many sperms are formed from 4 primary spermatocytes? 4 कितने बनाएंगे? अगर 4 से हम स्टार्ट करें तो 100, जब 400 बना रहे थे 4 टाइम्स, तो 4 भी 4 टाइम्स बनाएंगे, तो 4 × 4 = 16. बिकॉज मियोसिस में हमेशा एक पेरेंट सेल कितने सेल्स बनाता है? 4 सेल्स. मियोसिस एक ऐसी सेल डिवीजन होती है जो क्रोमोसोम नंबर को क्या कर देती है? आधा. पेरेंट सेल 4 सेल बनाता है डॉटर सेल. तो अगर 4 सेल से हम शुरू करेंगे तो 4 कितने बनाएंगे? एक सेल 4 बनाता है, तो 4 सेल्स कितने बनाएंगे? 4 × 4, हर सेल 4 बनाएगा ना. नाउ कमिंग टू दिस, सो वी विल डिस्कस द क्वेश्चन रिलेटेड टू जेनेटिक्स इन द next. Right now we are just discussing reproduction related questions. So from this paper, reproduction related questions are finished. So afterwards we are going to discuss in the next video, we are going to discuss the question related to genetics only. Okay, so I am stopping the video here.